Very good morning to all of you once again. So open page number 27, and in this chapter we will be discuss about the distance factors that affects our climate, and that under that we will talk about the distance from the equator, altitude, direction of winds, temperatures and rainfall. And temperature zones. There are different temperature zones, and we will talk about torrid zone, temperature zone, and frigid zone. Okay. So, first of all, factors affecting the climate of a place. Okay. We will start with watching a little bit video. After that, I will explain you. Please watch the video properly. Climatic zones. Climate refers to the weather conditions of a place in general or over a long period of time. Certain factors such as distance from the sea, amount of moisture in the air, winds, height above the sea level, and distance from the equator affect the climate of a place. Based on the distance from the equator and the amount of heat it receives, the Earth is divided into three climatic zones: the torrid zone, the temperate zone, and the frigid zone. Today, let us learn a little more about them. The torrid zone, also known as the tropical zone or the tropics, extends from the Tropic of Cancer to the Tropic of Capricorn. The equator lies in the middle of this region and divides it into the North Torrid Zone and the South Torrid Zone. The North Torrid Zone lies between the equator and the Tropic of Cancer. The South Torrid Zone lies between the equator and the Tropic of Capricorn. It receives the horizontal rays of the sun and hence remains hot. This heat helps in evaporation of water from the water bodies, which results in rain. Thus, the region is hot and humid throughout the year. It is home to tropical rainforests, grasslands, and hot deserts. The Sahara Desert, the Thar Desert, and the Atacama Desert are some of the deserts found in this zone. Singapore, Kuala Lumpur, Nairobi, Quito are some of the important cities in this zone. The temperate zone is located between the tropical and the frigid zones. There are two temperate zones, the North Temperate Zone and the South Temperate Zone. The North Temperate Zone lies between the Tropic of Cancer and the Arctic Circle. The South Temperate Zone lies between the Tropic of Capricorn and the Antarctic Circle. The sun does not shine directly over this zone. Thus, this region receives slanting rays of the sun and experiences moderate climate. It is home to many deciduous forests and temperate grasslands. Tokyo, New York, and London are some of the most populous cities found in this zone. The frigid zone, also known as the polar regions, is located between the poles and the temperate zones. There are two frigid zones, the North Frigid Zone and the South Frigid Zone. The North Frigid Zone lies between the North Pole and the Arctic Circle. The South Frigid Zone lies between the South Pole and the Antarctic Circle. This zone receives very little warmth from the sun's slanting rays and hence remains cold and dry throughout the year. It is home to vegetation such as grasses, lichens, and mosses. Anchorage, Reykjavik, Nuuk, and
Verkhoyansk are some of the cities found in this zone. So, okay. So you have so class आपने देखा कि distance equator से sun से जो हमारे earth का distance है different different zones में हमने अपने last chapter में पढ़ा कि इक्वेटर जो है अर्थ को टू पार्ट्स में डिवाइड करता है हॉरिजॉन्टली. ओके, तो इक्वेटर से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न का जो एरिया है, ठीक है, डिस्टेंस से कितना इक्वेटर से कितना दूर है उसके अकॉर्डिंग हमारी जो रेज है एकदम हॉरिजॉन्टली पड़ती है, एकदम डायरेक्टली पड़ती है. आफ्टर दैट टेम्परेट जोन्स में थोड़ी स्लैंट रेज पड़ती है, और जो फ्रिजिड जोन्स है आपका नॉर्थ पोल और साउथ पोल है वहां पे बहुत ही ना के बराबर सन रेज आती है. ठीक है, तो अकॉर्डिंग टू द डिस्टेंस ऑफ द डिस्टेंस फ्रॉम द इक्वेटर आपका जो जगह है जो भी प्लेस है वहां पे जो सन की रेज क्या कैसी आती है उसके अकॉर्डिंग जो फैक्टर्स है बहुत ज्यादा इफेक्ट कर. सो स्टार्ट विद द रीडिंग. Climate is the average weather condition of a place over a long period of time over a large area, while the weather changes from day to day. Climate remains the same year after year. Climate also affects our way of life. The climate of any place on earth is influenced by the following factors. First of all, बहुत से बच्चों को climate और weather में difference नहीं पता होता है कि climate और weather different क्यों होते हैं. क्लाइमेट क्या होता है बेटा? क्लाइमेट एक एवरेज वेदर कंडीशन होती है किसी भी जगह की, कि बहुत सालों से बहुत लॉन्ग टाइम से उस जगह का जो हम क्लाइमेट देखते हैं कि यहाँ पे, अब जैसे हमारे राजस्थान का एरिया है, हम बहुत लंबे समय से यहाँ पे देख रहे हैं कि यहाँ पे जो अप्रैल से लेके जुलाई अगस्त तक बहुत ज्यादा गर्मी रहती है, ठीक है, फिर दिसंबर जनवरी में बहुत ज्यादा ठंड रहती है. तो ये क्या है, बहुत लंबे टाइम से हम ये वाला क्लाइमेट जो है एवरेजली नॉर्मली जो वेदर देखते हैं कि यहाँ पे कैसा रहता है वेदर, ठीक है, हम ये देखते हैं उसको हम क्लाइमेट बोलते हैं कि यहाँ का क्लाइमेट क्या है, हॉट है, ठीक है. और आपका एंटार्क्टिका का क्लाइमेट कैसा है, वहां का क्लाइमेट जो है बहुत ज्यादा कोल्ड है. तो बहुत लंबे समय से जब किसी एरिया में वेदर कंडीशन को देखा जाता है कि बहुत लंबे समय से वैसा ही वेदर रह रहा है उसको हम क्लाइमेट बोलते हैं, ठीक है. व्हाइल द वेदर चेंजेस फ्रॉम डे टू डे, जो वेदर है आपका डे टू डे में चेंज होता है, ठीक है. अब जैसे अभी तो जैसे बारिश आती है तो आप देखते हो कुछ दिन एक दो दिन बारिश आ रही है फिर एकदम से हॉट हो जाता है क्लाइमेट, ऐसा देखते हो ना कि अब जैसे आज बहुत ज्यादा हॉट है टेम्परेचर, ठीक है, बाहर आप जाके देखो बहुत एकदम कड़कती हुई धूप आपको दिखाई देगी, ठीक है. अभी वही दो तीन दिन पहले कितनी तेज बारिश आई थी, इतनी तेज हवा चल रही थी. तो वेदर जो है डे टू डे, ठीक है, डेली बेसिस पे चेंज होते हैं, बट जो क्लाइमेट होते हैं वो सेम रहते हैं ईयर, बहुत हमेशा ईयर आफ्टर ईयर वो सेम रहते हैं, ठीक है. हम अपने राजस्थान में देखते हैं कि जनवरी में बहुत ज्यादा ठंड होती है, फरवरी में भी थोड़ी थोड़ी ठंड रहती है, ठीक है, मार्च होली आते आते थोड़ी जो आपकी ठंड है वो कम हो जाती है, उसके बाद आपका पूरा गर्मी वाला मौसम स्टार्ट हो जाता है. फिर मई जून जुलाई में आप देखते हो बहुत ज्यादा हॉट होता है टेम्परेचर, राइट, आप देखते हो ना ऐसे कि बहुत ज्यादा हॉट टेम्परेचर है. सो क्लाइमेट ऑल्सो अफेक्ट्स अवर वे ऑफ लाइफ, क्लाइमेट हमारे लाइफ का जो हमारे जीने का तरीका है उसको बहुत ज्यादा इफेक्ट करती है. अब कैसे, अब हम यहाँ रह रहे हैं, अभी हम कैसे नॉर्मली कैसे कपड़े पहनते हैं, हम कॉटन क्लोथ पहनते हैं क्योंकि यहाँ का जो टेम्परेचर है वो कैसा है, हॉट है. हमें ठंडी चीजें खानी अच्छी लगती है, क्यों, क्योंकि यहाँ पे गर्मी बहुत होती है. अब वही आप जो लोग जम्मू एंड कश्मीर में रहते हैं, आप उनकी उनकी अगर बात करो तो वो क्या पहनते हैं, वार्म क्लोथ्स पहनते हैं, उनको हॉट चीजें पीना, हॉट चीजें वो खाते हैं, कंज्यूम करते हैं, पीते हैं, क्योंकि उससे उनको गर्माहट मिले क्योंकि वहाँ ठंड बहुत होती है. सो द क्लाइमेट ऑफ एनी प्लेस ऑन अर्थ इज इन्फ्लुएंस्ड बाय द फॉलोइंग फैक्टर्स, जो क्लाइमेट है डिफरेंट प्लेसेस अर्थ में, जो डिफरेंट प्लेसेस है वहाँ पे क्लाइमेट क्यों अफेक्ट करता है, कैसे अफेक्ट करता है. जो पहला फैक्टर है आपका क्या है, डिस्टेंस ऑफ अ प्लेस फ्रॉम द इक्वेटर. इक्वेटर आपको इक्वेटर बताया था हमने अपने लास्ट चैप्टर में पढ़ा था इक्वेटर क्या होता है, ठीक है.
इक्वेटर एक ग्लोब है, इक्वेटर एक इमेजिनरी लाइन है जिसमें हमने हमने अर्थ को टू इक्वल पार्ट्स में हॉरिजॉन्टली डिवाइड कर दिया है, और जो ये जो लाइन है अर्थ की सेंटर में, ठीक है, हॉरिजॉन्टली जो लाइन है उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं इक्वेटर, ठीक है। द रेज ऑफ द सन fall almost directly on the equator and become more slanted as we move away from the equator towards the pole. In other words, the amount of sunlight received differ on different latitudes. अब देखिए बेटा, ये देखिए बेटा, ये आपका सन है, ये आपका अर्थ है, ठीक है, ये हमने इमेजिनरी लाइंस जो बना रखी है, दिस इज इक्वेटर, दैट रेड डॉटेड लाइन इज इक्वेटर, दैट व्हाइट डॉटेड लाइन इज ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ट्रॉपिक दिस व्हाइट इन सदर्न हेमिस्फीयर, दिस व्हाइट लाइन, दिस व्हाइट डॉटेड लाइन इज नोन एज ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, ओके, एंड दिस लाइन, दिस इज द फ्रिजिड जोन, दिस इज द फ्रिजिड जोन, सन की जो अब रेज है, अब देखिए इक्वेटर के पास में सन, आपको सबको पता है कि जो सन, जो हमारा अर्थ है वो थोड़ा 66.5 डिग्री पे टिल्टेड है, ठीक है, तो ये सन की जो रेज है मोस्टली एकदम डायरेक्टली पड़ रही है इक्वेटर पे, यहाँ पे इक्वेटर पे डायरेक्टली पड़ रही है, more slanted as we move away from the, अब जैसे जैसे हम इक्वेटर से ऊपर जाते रहते हैं वैसे वैसे क्या है, यहाँ से जो सन की रेज है वो क्या होती जा रही है, slant, slant का मीनिंग क्या होता है, ऐसे टेढ़ा होना, this is called straight and this is called slant, okay, this is straight and this is called slant, अब सन की रेज यहाँ से तो अब डायरेक्टली पड़ रही है ना, देखो, और जैसे जैसे ऊपर जाती है वैसे वैसे सन की रेज क्या होती रहती है, स्लैंट होती रहती है, थोड़ी दूर पड़ती रहती है, ठीक है, तो एक जगह की, जगह का क्लाइमेट कैसा होगा उसका सबसे बड़ा फैक्टर क्या है कि इक्वेटर से उसकी जो दूरी है कितनी है टुवर्ड्स पोल्स तक, ठीक है, और जैसे जैसे वो इक्वेटर से दूर जाता रहता है वैसे वैसे हमारी सन की रेज जो है वो डिफरेंट डिफरेंट लैटिट्यूड्स में डिफरेंट डिफरेंट पड़ती है। अब नेक्स्ट देखिए, द प्लेसेस ऑन द इक्वेटर और नियर इट रिसीव्स द मैक्सिमम सनलाइट, सो दीज प्लेसेस आर हॉट, द रीजंस अवे फ्रॉम द इक्वेटर एंड नियर द पोल्स रिसीव स्लैंटिंग रेज, इन दीज रीजंस द हीट स्प्रेड्स ओवर अ लार्ज एरिया मेकिंग दीज प्लेसेस व्हिच आर अवे फ्रॉम द इक्वेटर लेस और हॉट, ठीक है, इक्वेटर पे जो आपके इक्वेटर और उसके आसपास की जगह, फॉर एग्जाम्पल ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न तक जितना भी आपका सनलाइट है वो सबसे मैक्सिमम रिसीव होता है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे क्या होती है, डायरेक्टली हमें सनलाइट रिसीव हो रही है, ठीक है, यहाँ पे हमें डायरेक्टली सनलाइट रिसीव हो रही है ना, दिस इज कॉल्ड इक्वेटर, दिस इज ट्रॉपिक ऑफ कैंसर एंड दिस इज ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, और हमारे पास जो सन की रेज आ रही है वो कैसी आ रही है, डायरेक्टली आ रही है, तो यहाँ पे जो हीट होती है एकदम मैक्सिमम हीट हमें मिलती है, तो यहाँ पे जो हीट स्प्रेड होती है बहुत कम हीट मिलती है जो इक्वेटर पे, तो आपको ये ध्यान रखना है इक्वेटर और उसके आसपास की जगह में जो एरिया है वहां पे जो टेम्परेचर है वो बहुत ज्यादा मैक्सिमम हीट हमें मिलती है, और इक्वेटर से जैसे जैसे दूर जाता रहता है वहां पे जो एरिया है वो क्या होता रहता है, वो कम होता रहता है, ठीक है, वहां पे हीट कम मिलती है। नाउ नेक्स्ट फैक्टर इज altitude of a place, altitude का मतलब क्या होता है, altitude का मतलब होता है height, ठीक है, आप सबकी height है, वैसे altitude का आप अभी simple meaning समझ लीजिए, altitude means height, the height of a place above sea level also influences climate, ठीक है, sea level, अब sea level आप बोलोगे मैम ये sea level क्या है, अभी मैं आपको बताती हूँ sea level और क्या होता है, the climate, the higher we go the colder it gets,
areas located at high altitudes experience a colder climate. This explains why hill stations are cold even in summer. अब देखिए altitude का first of all listen to the pronunciation of altitude. Altitude. Once again. Altitude. Altitude. Okay. I already told you what is the meaning of altitude. The height of a thing above a reference level. ठीक है हम कहीं किसी से reference लेते हैं ना हमने sea level से reference लिया है ठीक है सी लेवल से मतलब समुद्र का जो लेवल है नॉर्मल लेवल होता है ना अब वहां से हम नापते हैं ठीक है कि वहां से किसी भी जगह की हाइट कितनी है तो नॉर्मली हम सी लेवल लेते हैं किसी भी रेफरेंस लेवल से किसी भी चीज की हाइट कितनी है ठीक है स्पेशली अबव सी लेवल और अबव द अर्थ सर्फेस इज कॉल्ड द एल्टीट्यूड ऑफ दैट थिंग ठीक है अब ये देखिए आपको एक एग्जाम्पल देती हूँ एक पिक्चर ड्रॉ कर रही हूँ मैं Suppose this is sea level, मतलब ये समुद्र है ठीक है अब यहाँ पे आप खड़े हो अब तो आपको यहाँ से हाइट आपकी नापते है ना या आप अब आपके स्कूल में मेडिकल चेकअप वगैरह भी होता है तो आपकी टीचर जो है आपकी हाइट नापती है तो कहाँ से हाइट आपकी कहाँ से नापी जाती है कहाँ से देखी जाती है आपको इंस्ट्रूमेंट में खड़े होते हो या फिर नीचे जमीन पे नॉर्मली खड़े होते हो वहां से आप मैम आपकी नाप लेती है आप कितनी आपकी हाइट कितनी है तो जस्ट लाइक दैट अर्थ में जब हमें किसी भी जगह की कितना कौन सा लैंड कितना बड़ा है अगर हमें उसकी हाइट नापनी है तो हम कोई रेफरेंस लेवल लेते हैं तो वो हम नॉर्मल जो रेफरेंस लेते हैं कि हम कहाँ से नापेंगे वो लेते हैं सी लेवल समुद्र ठीक है समुद्र का लेवल लेते हैं और वहां से हम नापते हैं कि यहाँ से इसकी ऊंचाई कितनी है हो सकता है उसके नीचे भी तो बहुत सारी चीजें हैं वहां से क्यों नहीं लेते हैं वहां से इसलिए नहीं लेते कि हमें नहीं पता कि कौन सी जगह कितनी नीचे तक है तो दैट्स व्हाई हम एक रेफरेंस लेवल लेते हैं हमारे कन्वीनियंस के लिए और हमने अर्थ में कौन सा रेफरेंस लेवल ले रखा है हमने रेफरेंस लेवल ले रखा है सी लेवल और देखिए बेटा ऑल्टीट्यूड जितनी ऊपर जगह होगी जितनी ऊपर हम जाएंगे ठीक है अब नॉर्मली आप अगर हिल स्टेशन घूमने गए हो कभी ठीक है तो आप देखते हो जो पहाड़ों पे जो जगह होती है नॉर्मली हमेशा वहां पे समर्स में भी क्या होता है ठंड होती है ठीक है तो जैसे जितना हम ऊपर जाएंगे उतना ही ठंडा वो प्लेस होता है ठीक है अब जैसे सपोज अब मैं कहाँ जा रही हूँ मैं सपोज केदारनाथ जा रही हूँ ठीक है अब केदारनाथ पहाड़ों पे ना अब मैं जैसे जैसे ऊपर जाऊंगी वैसे वैसे ये वो एरिया जो है ठंडा होता जाएगा तो जो एरिया जितना ऊपर है उसके अकॉर्डिंग क्या होता है जितना हायर प्लेस पे होती है हायर एल्टीट्यूड पे होती है वहां का जो क्लाइमेट है उतना ही ठंडा होता है ठीक है नेक्स्ट आप जस्ट लुक एट दिस Okay. Why we get sunburns at higher altitude? हमें higher altitudes में हमें sunburns क्यों जाते हैं? This is an interesting fact. The air is thinner in higher altitudes. Higher altitudes पे जो हमारी air होती है, ठीक है? वो higher altitudes पे air की layer जो होती है, वो बहुत thin होती है, ठीक है? मतलब कि अब sun की जो rays आती है, वो directly पड़ जाती है. उसके बीच में layers जो होती है, वो बहुत ज़्यादा thin होती है. This makes the harmful rays of the sun to penetrate the atmosphere easily. ठीक है अब layers जो air की layer है बहुत thin है तो जो sun की harmful rays है वो directly क्या है हम पे आती है और directly जो है क्या बोलते हैं atmosphere को easily penetrate कर देती है मतलब easily क्या कर देती है harm पहुंचाती है so that at higher altitude these harmful rays can give you sun tan very easily. इसलिए जो आप बोलते हैं ना टैन हो चुके हैं हमारी स्किन बोलते हैं ना धूप की वजह से काली पड़ जाती है इसको हम बोलते हैं इंग्लिश में बोलते हैं सन टैन टैन होती है स्किन ठीक है स्किन इनफैक्ट द एवरेज पर्सन स्किन बर्न्स इन जस्ट 6 मिनट्स एट 11,000 फीट एक जो नॉर्मल पर्सन है एवरेज पर्सन है उसकी स्किन बर्न हो सकती है 6 मिनट्स में बर्न हो सकती है अगर वो 11,000 फीट पे खड़ा है तो उसके उसकी स्किन बर्न हो सकती है कितने मिनट्स में बर्न हो सकती है ओनली इन 6 मिनट्स जस्ट 6 मिनट्स सो पता चला है कि हायर ऑल्टीट्यूड्स पे जो
हमने सन टैन होता है, हमारी जो स्किन काली पड़ जाती है, क्यों पड़ जाती है? बिकॉज वहाँ की जो लेयर होती है वो बहुत थिन, एयर की जो लेयर है वो बहुत ज्यादा पतली होती है और सन की रेज डायरेक्टली पड़ती है हम पे, दैट्स वाई हमें इजिली जो है वहाँ पे हम सन टैन हो जाते हैं, हमारी स्किन टैन हो जाती है. नाउ योर नेक्स्ट फैक्टर इज डायरेक्शन ऑफ विंड्स. विंड्स की डायरेक्शन कैसी है? ठीक है, नॉर्थ है, साउथ है, नॉर्थ वेस्ट है, ईस्ट है, वेस्ट है. डायरेक्शन कैसी है विंड्स की, हवाओं की डायरेक्शन कैसी है? Winds blowing from cold regions make a place cool. Similarly, winds coming in from hot regions such as desert make a place hot. Winds blowing from the sea cause humidity and makes a place humid. अब देखिए बेटा, winds blowing from the cold regions. ठीक है, winds कहाँ से blow करते हुए आती है, कहाँ से आती है? Cold regions से, जो ठंडी जगह होती है उस डायरेक्शन से विंड्स आती है. ठीक है, और रीजन्स मेक अ प्लेस कूल, और उस जगह को क्या है, ठंडा बना देती है. सिमिलरली विंड्स कमिंग इन फ्रॉम हॉट रीजन्स, अब जैसे हॉट रीजन से अगर विंड्स आ रही है, जैसे हमारे राजस्थान से विंड्स अगर जा रही है, कहाँ जा रही है, सपोज क्या बोलते हैं, उत्तर प्रदेश की साइड जा रही है, हरियाणा उत्तर प्रदेश, यहाँ से अगर विंड्स जाएगी तो यहाँ की जो विंड्स है वो कैसी होगी, हॉट होगी. और वो जम्मू एंड कश्मीर से जा रही है तो वहाँ की विंड्स उत्तर प्रदेश, उस टाइम पे वो विंड्स कैसी होगी, हवा कैसी होगी, वो होगी वो हवा गर्म होगी, और जम्मू एंड कश्मीर से अगर जा रही है तो वो हवा कैसी होगी, ठंडी होगी, क्योंकि विंड्स जिस भी डायरेक्शन से आती है, अगर वो प्लेस ठंडा है तो वहां की ठंडी हवाएं होगी, अगर वो प्लेस हॉट रीजन से आ रही है तो वो प्लेस कैसी होगी, गर्म होगी. Winds blowing from the sea causes humidity. जो सी से आप जो समुद्र होता है, समुद्र से जो अगर हवाएं आ रही है हमारे साइड में तो वहां की जो विंड होगी उससे क्या होता है, ह्यूमिडिटी हो जाती है. ह्यूमिडिटी आप बोलते हैं ना चिपचिपी वाली गर्मी, उसको हम ह्यूमिडिटी बोलते हैं. एक बार हम देख लेते हैं इसका मीनिंग और प्रोनंसिएशन. ह्यूमिडिटी, ह्यूमिडिटी, ओके. एच जो होता है इसमें हल्का सा का साउंड आता है, पूरा पूरा एच का साउंड होता है. इट्स ह्यूमिडिटी. ह्यूमिड स्टेट इज अ हॉट एंड वेट स्टेट इन अ वे दैट मेक्स यू फील अनकंफर्टेबल. ठीक है, बहुत ज्यादा हॉट भी होता है और क्या होता है वहां पे, बहुत ज्यादा गर्मी, हॉट भी होता है और वेट भी होता है, मतलब गीला सा होता है. जब ऐसी जगह जहाँ पे चिपचिपी गर्मी बोलते हैं, अब देखो बारिश का टाइम है, ठीक है, अभी बारिश आती है फिर एकदम से धूप आ जाती है, उसके बाद जो गर्मी लगती है हमें चिपचिपी सी गर्मी लगती है ना, दैट फीलिंग, दैट टाइप ऑफ विंड, दैट इज नोन एज ह्यूमिड क्लाइमेट. ओके, उसको हम ह्यूमिडिटी बोलते हैं और उस प्लेस को ह्यूमिड बोल देते हैं. तो अब जब बोलते हैं कैलकटा हो गया आपका, मुंबई हो गया, ये जो इम्पोर्टेंट सिटीज है वहाँ पे क्या है, समुद्र है, ठीक है, पानी आसपास में है, तो यहाँ वहाँ का क्लाइमेट जो नॉर्मली होता है वो कैसा होता है, ह्यूमिड क्लाइमेट होता है. नाउ नेक्स्ट इज टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी एंड रेनफॉल. नेक्स्ट क्या है, क्या कौन सा फैक्टर अफेक्ट करता है, टेम्परेचर. ठीक है, अगर आपको जब अगर फीवर होता है तो आपका आपका थर्मामीटर से चेक करते हैं ना कि आपका बॉडी टेम्परेचर कितना है, मतलब कि आप बहुत ज्यादा गर्म हो अंदर से, आप बहुत ज्यादा ठंडे हो, तो टेम्परेचर मतलब कि आपका बॉडी में कितनी गर्मी है या कितनी ठंड है, आपका बॉडी का टेम्परेचर कैसा है. ठीक है, तो नेक्स्ट फैक्टर जो है टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी एंड रेनफॉल. द टेम्परेचर ऑफ अ प्लेस, the level of humidity in the air and the amount of rainfall it receives also determine the climate of a place. कि वहाँ एक place का temperature कैसा है, किसी भी place का temperature कैसा है, कि बहुत ज़्यादा गर्म है, बहुत ज़्यादा ठंडा है, ठीक है, उसको हम temperature बोलेंगे. The level of humidity का level कितना है, बहुत ज़्यादा है या बहुत कम है. जैसे हम अपने राजस्थान में तो जब मानसून का time है, अभी का जो time है, अगस्त सितंबर का जो टाइम है, हम यहाँ पे थोड़ा उस टाइम पे हमें ह्यूमिडिटी फील होता है, बट कुछ जगह पे हमेशा ह्यूमिडिटी रहती है क्योंकि वो समुद्र के आसपास है. तो लेवल ऑफ ह्यूमिडिटी, एयर में ह्यूमिडिटी का, एयर में पानी कितना है, ठीक है, एंड द अमाउंट ऑफ रेनफॉल, कितना रेनफॉल रिसीव करता है, साल में कितनी रेनफॉल होती है, उससे भी किसी जगह के क्लाइमेट का हमें पता चलता है. नेक्स्ट, डिस्टेंस ऑफ अ प्लेस फ्रॉम द सी.
सी से डिस्टेंस कितना दूरी है, ठीक है, समुद्र से कितना दूर है कोई भी जगह. प्लेसेस नियर द सी हैव अ मॉडरेट क्लाइमेट, जो समुद्र के आसपास का जो एरिया होता है वहां का जो क्लाइमेट होता है मॉडरेट होता है, बहुत ज्यादा ठंडा भी नहीं होता, बहुत ज्यादा गर्म भी नहीं होता. अभी हम देखते हैं मॉडरेट का प्रोनंसिएशन और उसका मीनिंग. मॉडरेट, वंस अगेन, मॉडरेट. ओके, मॉडरेट इज बीइंग इन द स्टेट ऑफ वन नीदर वेरी ग्रेट नॉर वेरी स्मॉल इन अमाउंट अमाउंट साइज स्ट्रेंथ और डिग्री. ठीक है, कौन सा होता है कि वहां पे बहुत ज्यादा क्या बोलते हैं, ना बहुत ज्यादा गर्मी होती है ना बहुत ज्यादा ठंड होती है. ठीक है, तो अभी हम क्लाइमेट के क्लाइमेट पढ़ रहे हैं तो टेम्परेचर पढ़ रहे हैं, तो इस चैप्टर में मॉडरेट का मीनिंग क्या है कि यहाँ पे ना ज्यादा गर्मी होती है ना ज्यादा ठंड होती है. ठीक है, मॉडरेट मतलब मीडियम नॉर्मल होता है. दिस इज बिकॉज वाटर गेट्स हीटेड एंड कूल्ड कंपैरेटिवली स्लोअर देन लैंड. ठीक है, क्यों होता है ये मॉडरेट, क्योंकि यहाँ पे जो पानी है वाटर गेट्स हीटेड एंड कूल्ड कंपैरेटिवली स्लोअर देन लैंड. लैंड में लैंड का जो है आपका जितनी जल्दी गर्म होती है उतनी ही जल्दी ठंडी भी हो जाती है ना. जस्ट लाइक दैट जो समुद्र का एरिया होता है जो पानी होता है बहुत स्लोली गर्म होता है और ठंडा भी बहुत स्लोली स्लोली होता है. तो आप जब मुंबई गए हो कभी या बीचेस पे गए हो कोई, तो वहां पे आप देखते हो वहां का जो एरिया है, ठीक है, वहां पे दिन में तो आपको समुद्र की लहरों से बहुत ठंडी ठंडी हवाएं मिलती है, ठीक है, पानी भी ठंडा लगता है. पर धीरे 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 क्या होता है, समुद्र का पानी हल्का गर्म होने लगता है क्योंकि दिन भर धूप रहती है, धीरे धीरे शाम तक आपको धूप लगती और वो शाम को जो पानी है वो गर्म हो जाता है, थोड़ा थोड़ा गर्म होने लग जाता है. तो जो पानी है वो लैंड के कंपैरेटिवली स्लोली क्या होती है, गर्म भी होता है और ठंडा भी बहुत स्लो होता है. ठीक है, और वो लैंड जो है हम देखते हैं हमारे राजस्थान में क्या होता है, हम राजस्थान में रहते हैं तो हमारे राजस्थान में क्या होता है, दिन में तो बहुत धूप लगती है, जो मिट्टी एकदम से गर्म हो जाती है, ठीक है, लैंड जो एकदम से गर्म हो जाती है और वही रात होते होते जो मिट्टी वही होती है, जो हाँ अगर आप कभी सैंड ड्यून्स गए हो आसपास में तो आप देखते हो मिट्टी दिन में सुबह सुबह ठंडी रहती है, एकदम से धूप आती है थोड़ी सी देर में बहुत गर्म हो जाती है और वही शाम होते होते वो क्या होने लग जाती है, ठंडी हो जाती है. तो लैंड का जो एरिया है वो जल्दी क्या होता है, गर्म भी होता है और जल्दी ठंडा भी होता है. और वही वाटर का जो एरिया है वो क्या होता है, वाटर का जो एरिया है जल्दी ही बहुत स्लोली गर्म भी होता है और बहुत स्लोली ठंडा भी होता है. ठीक है, नाउ देयर इज अ वन बिट, व्हेन वार्म एयर कम्स फ्रॉम द लैंड, ठीक है, राइजेस, व्हेन वार्म एयर फ्रॉम द लैंड राइजेस इज रिप्लेस्ड बाय कूल एयर फ्रॉम द सी, लैंड एंड सी ब्रीजेस आर कॉज्ड. अब देखिए ये इंपॉर्टेंट है, लैंड एंड सी ब्रीज, ये देखिए लैंड ब्रीज क्या होता है, फर्स्ट ऑफ ऑल हम रीड कर लेते हैं. लैंड एंड सी ब्रीजेस आर कॉज्ड बाय द डेली चेंज ऑफ टेम्परेचर एंड प्रेशर बिटवीन लैंड एंड वाटर. सी ब्रीजेस ब्लोस फ्रॉम सी टू लैंड ड्यूरिंग द डे. ऑन द अदर हैंड लैंड ब्रीजेस ब्लोस फ्रॉम लैंड टू सी एट नाइट. द लैंड एंड द सी ब्रीजेस help in keeping the climate moderate in coastal areas. Coastal areas, जो समुद्र के आसपास का area उसको हम coastal area बोलते हैं. Places far from the sea have an extreme climate. अब देखिए ये land breeze है, क्या होता है यहाँ पे, land जो है day के time पे क्या होती है, land बहुत जल्दी क्या हो जाती है, गर्म हो जाती है. ठीक है, तो गर्म हवाएं और उस टाइम पे समुद्र के पास से हमें कौन सी हवाएं मिलती है, समुद्र उस टाइम पे ठंडा रहता है. ठीक है, हवाएं ठंडी ठंडी हवाएं आ रही है, कोई उस लास्ट में रात को क्या होता है, सी ब्रीजेस, अब पानी जो है ठंडा होता है तो वार्मर एरिया यहाँ पे आता है. एयर ओवर लैंड कूल्स रैपिडली एट नाइट, तो यहाँ का जो लैंड एरिया है जल्दी ही क्या हो जाती है, ठंडी हो जाती है. ठीक है, और सी ब्रीज क्या होता है, ये देखिए सी ब्रीजेस क्या होता है, सी ब्रीज ब्लोज फ्रॉम सी टू लैंड ड्यूरिंग द डे. डे के टाइम पे जो समुद्र का पानी है,
ठीक है, जो सी ब्रीज होती है उस टाइम पे, जो लैंड ड्यूरिंग द डे, उस टाइम पे जो ठंड लैंड से जो एयर जा रही है वो समुद्र में जा रही है, ठीक है। फिर जैसे जैसे देखिए सी ब्रीज और लैंड ब्रीज में बहुत आपको इजीली बताती हूँ सी ब्रीज और लैंड ब्रीज क्या होता है। देखिए सी ब्रीज ब्लोस फ्रॉम सी टू लैंड ड्यूरिंग द डे, जो सी ब्रीज होता है उस टाइम पे क्या होता है, दिन के टाइम पे। अब देखिए यहाँ पे नाइट का टाइम दिखा रखा है, यहाँ पे डे का टाइम दिखा रखा है ना, ठीक है। अब डे के टाइम में क्या होता है, जो लैंड से जो हवाएं आ रही है, वार्म एयर हो रही है, वो क्या है, वो समुद्र के पास जा रही है, ठीक है। और लैंड ब्रीज कब होता है, वो रात को होता है। अब लैंड रात को होता है, सी ब्रीज कब होता है, डे में होता है। तो और सी लैंड ब्रीज में क्या होता है, जो समुद्र की जो ठंडी हवाएं हैं, ठीक है, समुद्र की जो हवाएं हैं वो लैंड पे चली जाती है, उससे जो लैंड है वो जल्दी से ठंडा भी हो जाता है, ठीक है। तो अब इतना याद रखो, अभी हम नेक्स्ट क्लास में फिर से एक बार आपको मैं डिस्कस करूंगी लैंड ब्रीज और सी ब्रीज, कि लैंड ब्रीज कब होता है, नाइट में होता है, और सी ब्रीज कब होता है, डे में होता है, ठीक है। यहाँ पे जो लैंड ब्रीज है वहाँ उसमें क्या होता है, जो समुद्र की जो ठंड हवाएं हैं वो लैंड पे आती है, और लैंड उस टाइम पे जल्दी से ठंडा हो जाता है, ठीक है, कूलर लैंड सर्विस। और सी ब्रीज में क्या होता है, सी ब्रीज में जो लैंड की जो गर्म हवाएं हैं, वार्म एयर है, वो क्या होती है, समुद्र में जाती है, कूलर एरिया एयर ओवर द सी, ठीक है। और उस टाइम पे क्या होता है, धीरे धीरे जाती है, और जो ये लैंड है सरफेस होता है वो कैसा हो जाता है, हीट हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे डे का टाइम है और सन रेज रहता है। तो इसलिए जो कोस्टल एरियाज है वहाँ पे जो क्लाइमेट होता है वो मॉडरेट होता है, क्योंकि यहाँ पे जो हवाएं हैं वो क्या होती है, नॉर्मल होती है, बहुत ज्यादा ठंडी भी नहीं होती है, बहुत ज्यादा गर्म भी नहीं होती, ठीक है। So this is all about today. Today, please read the chapter carefully, everybody. And I will take your doubts after in our next classes. Okay, beta. So please read the chapter carefully. मैं आपसे कल पूछूंगी questions इस chapter से regarding. And if you have any doubts, you are most welcome to ask me in our next class. Okay, beta. Please take care of yourself and do good. Bye bye.